अस्सलामुअलैकुम मेरे यूट्यूब चैनल वालों, देखने वालों, आप कैसे हो? ठीक ठाक हो, मज़े में हो, खैरियत से हो? मैं आपको अपनी कॉलोनी दिखाऊंगा जो हमारी बजी पेंट इसमें है। आप अपनी देखें, इस 100 वाट बल्ब मैंने लगाया है इसको। मुझे ख्याल में 10-5 मिनट क्या है, इसमें बजी पेड़ बैठे आने देते। मैं आपको इसको प्रोग्रेस दिखाऊंगा, देखे अपनी आंखों से देखे। आप ठीक ठाक हो, मज़े में हो? मेरे चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आपका बहुत शुक्रिया हो। इसमें बच्चे 3 डे एक कामन है। ये खाली है। इसमें जोड़ ने एक अंडा दिया है, देखें अपनी आंखों से देखें। इसमें भी दो अंडे हैं। ये खाली है। इसमें भी 2 बच्चे हैं। बस ये कॉलोनी का प्रोग्रेस था, पर अच्छा नहीं था। बस ये हमारा दूसरा, मेरे यूट्यूब चैनल वालों, ये हमारा दूसरा कॉलोनी है। देखें, अभी ख़जानों से, मटकियों से बच्चे निकाले हैं। देखो, इसमें एक बच्चा है, एक ये खाली है। इसमें भी एक बच्चा है, और इसमें भी मुझे ख्याल में बच्चे हैं। वो मैं इसमें एक बच्चा मर गया यार। वो इसमें एक बच्चा मर गया है। ये भी मैं निकाला हूँ। इसमें 5 अंडे हैं। इसमें भी बच्चे हैं, देखो। इसमें भी अंडे हैं मुझे ख्याल में। ये मेरा तीसरा कॉलोनी है। आप इसको भी एंजॉय करें और प्रोग्रेस भी देख जाए। ये भी बच्चा है, ये भी बच्चा है, और ये भी बच्चा है। मटकियों से अभी निकाला है अपनी माँ और बाबू ने। इसमें भी अंडे, 4 अंडे में कोई भी अभी सिटिंग होता है दोनों। मुझे ख्याल में इसमें भी अंडे हैं। हाँ, ये इसमें एक बच्चा निकाला है।
इसने एक बच्चा निकाला है। इसमें भी मुझे ख्याल में बच्चे हैं और बाकी दो अंडे, इसमें भी बच्चे। इसमें भी दो बच्चे, हाँ जी दो बच्चे, बाकी अंडे। इसने अंडे खराब किया है, हाँ इसने अंडे खराब किया है। इसमें भी अंडे है, ये दोनों जोड़ा है। और इसमें भी एक अंडा है। इस कॉलोनी में बहुत अच्छा प्रोग्रेस हो रहा है, ये देखे। इसमें भी 100 वाट बल्ब लगाया है।